तो आज हम करने वाले हैं सैमसंग वॉशिंग मशीन 7.5 किलो के अंदर गियरबॉक्स चेंज। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। दोस्तों आज हम फिर से आपके लिए बहुत ही शानदार ज़बरदस्त वीडियो लेके आ चुके हैं। आज हम करेंगे सैमसंग की 7.5 किलो की वॉशिंग मशीन के अंदर गियरबॉक्स। इसके गियरबॉक्स के अंदर पानी आ गया था, काफ़ी पुराना गियरबॉक्स हो चुका है। दोस्तों आपको दिख भी रहा होगा असेंबली की शक्ल देख के, कलर देख के किस तरीके से इसकी गियरबॉक्स की हालत हो चुकी थी। तो दोस्तों मैंने वॉशिंग मशीन को खोल लिया था पहले, और उसके बाद दोस्तों मैंने गियरबॉक्स भी निकाल लिया है। तो गियरबॉक्स को हम इसको अच्छे से यहाँ पे साफ कर लेंगे। साफ करने के बाद इसके अंदर दोस्तों हम गियरबॉक्स को असेंबल करेंगे। और दोस्तों ये चीज़ ध्यान रखें, कभी भी किसी भी कोई सी भी कंपनी के वॉशिंग मशीन के अंदर गियरबॉक्स अगर आप असेंबल कर रहे हो तो उसके जो स्क्रू लगा रहे हो उन चीज़ों का विशेषकर ध्यान रखें। क्या कि दोस्तों काफ़ी मेरे दोस्त हैं जो गलती कर बैठते हैं, जो इस गियरबॉक्स के दोस्तों जो पेच हैं वो दोनों साइड से बराबर कसे जाते हैं। काफ़ी दोस्त हैं जो एक साइड से एक नट को पूरा टाइट कर देते हैं, उसके बाद दूसरी साइड का नट को टाइट करते हैं। तो इन चीज़ों का विशेषकर ध्यान रखें। क्या कि दोस्तों ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आगे बहुत बड़ी गलती का सामना या फिर नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। जिस तरीके से दोस्तों मैं दो दो चार चार चूड़ी इनके अंदर लगा रहा हूँ, उसी तरीके से दोस्तों आप भी लगाएं और अच्छे से ध्यानपूर्वक गियरबॉक्स को सेट करें। और दोस्तों मैं गियरबॉक्स को लगा रहा हूँ, देखो जिस तरीके से मैं लगा रहा हूँ इस तरीके से आप भी लगा दें। और दोस्तों ये सैमसंग की 7.5 किलो की वॉशिंग मशीन है। तो इसके अंदर जो गियरबॉक्स है मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ जेनन 41 नंबर गियरबॉक्स है, ठीक है, झंडा कंपनी का। आपके नियर बाय में जो भी मिस्त्री की दुकान है उस दुकान के ऊपर जाके आप विजिट कर सकते हैं। और देखो हर तरफ हर मिस्त्री अलग अलग कंपनियों के रखते हैं, तो मेरे को जैसा अच्छा लगा वो मैं लेके आ गया हूँ और ये फाइनली लगा चुका हूँ गियरबॉक्स। तो इसको हम आराम से सही तरीके से सेट करके इसको हम सेट कर देंगे। इसके जो बुलेट वगैरह हैं उनको अच्छे से लगा देंगे और मैं लगाता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से इसको दोनों साइड से अच्छे से चेक करके इसको बिठा के इसके अंदर नट लगाते हैं। और नट लगाने के बाद अच्छे से चेक कर ले एक बार और कि कहीं से खुला तो नहीं रह गया, कहीं से कहीं क्या है कि काफ़ी पुरानी वॉशिंग मशीन हो जाती है तो अच्छे से कई बार सेट भी नहीं होती है, तो चारों तरफ से एक बार चेक कर ले। चेक करने के बाद दोस्तों इसके मैं नट स्क्रू लगा देता हूँ। और स्क्रू लगाने के बाद दोस्तों इसको सीधा करते हैं। सीधा करने के बाद दोस्तों हम इसके अंदर डालेंगे पल्सीटर। एक बार गियरबॉक्स डालने के बाद पल्सीटर भी दोस्तों चेक कर ले, जो इसके अंदर बुश लगा हुआ होता है तो उस बुश को भी चेक कर ले अच्छे से। क्या है कि दोस्तों गियरबॉक्स तो अपन डाल रहे हैं नया, लेकिन पल्सीटर के अंदर जो बुश है वो ख़राब हो जाता है। उसके अंदर क्या है कि जो उसकी जो जिसके अंदर पल्सीटर गियरबॉक्स के अंदर सेट होता है वहाँ पे उसके अंदर जगह बन जाती है, जो उसका बुश है वो ख़राब हो जाता है। तो इन चीज़ों का भी एक बार देख के अच्छे से चेक कर ले, ताकि फिर बार बार परेशान ना हो। दोस्तों अगर सही से अच्छे से करेंगे, एक ही बार अगर हम कस्टमर को बता देंगे कि ये दिक्कत प्रॉब्लम है, तो उसके अंदर कस्टमर भी परेशान नहीं होगा और न ही अपन होंगे। और अगर आप उसको एक ही साथ अगर दोस्तों इन सब चीज़ों को सोल्व नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम होगी। तो दोस्तों फाइनली मैं पल्सीटर दोस्तों ये लगा रहा हूँ। वॉशिंग मशीन को मैंने सीधा कर लिया है और देखो आराम से अच्छे से आहिस्ता तरीके से बैठ चुका है पल्सीटर। और इसके अंदर मैं स्क्रू कस दूंगा। तो फाइनली दोस्तों अपनी सैमसंग 7.5 किलो की सेमी ऑटोमेटिक में पल्सीटर सेट हो गया है और गियरबॉक्स लग चुका है। तो थैंक यू दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब